खांसी और जुकाम, कारण, लक्षण और भले ही उपचार, पूरी जानकारी। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही आम लेकिन परेशान करने वाली समस्या के बारे में, खांसी और जुकाम। ये समस्या लगभग हर मौसम में देखने को मिलती है, खासकर ठंड और मौसम बदलने के समय। खांसी और जुकाम क्या है? खांसी और जुकाम एक प्रकार का वायरल संक्रमण होता है जो हमारी नाक, गले और श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। ये सामान्य बीमारी है, लेकिन अगर ध्यान ना दिया जाए तो ये गंभीर भी हो सकती है। खांसी और जुकाम के कारण, खांसी और जुकाम होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे मौसम का अचानक बदलना, ठंडी चीजों का ज्यादा सेवन, धूल धुआं वाले प्रदूषण, कम इम्यून सिस्टम, वायरल इन्फेक्शन पे भीगना या ठंड लगना इसके मुख्य लक्षण। खांसी और जुकाम के कुछ सामान्य लक्षण होते हैं कि बार बार छींक आना, नाक बहना या बंद होना, गले में खराश, सूखी या बलगम वाली खांसी, हल्का बुखार, सिर दर्द और कमजोरी। अगर ये लक्षण त्रिमात्र दिन से ज्यादा रहे तो डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है। खांसी और जुकाम के और अब बात करते हैं कुछ आसान और सरदार घरेलू उपायों की। अदरक और शहद, अदरक का रस और शहद मिलाकर दिन में 2 कंधार ले, इससे गले को आराम मिलता है और खांसी कम होती है। हल्दी वाला दूध, रात को सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीने से जुकाम जल्दी ठीक होता है। फिर भाप लेना, गर्म पानी की भाप लेने से नाक खुलती है और बलगम कम होता है। 4 तुलसी और काढ़ा, तुलसी, अदरक, काली मिर्च और लौंग का काढ़ा बनाकर पीने से इम्यूनिटी बढ़ती है।
सांस नमक पानी से गरारे, गुनगुने पानी में नमक डाल कर गराए, घर में सगले की खराश दूर होती है, ना क्या खाए और क्या ना खाए, ना क्या खाए गर्म सूप हर्बल चाय, हल्का और गर्म खाना खाना खा रे, ठंडी चीजें होती, ज्यादा तला भुना खाना, धूल और धुएं से बचे, हाथों को बार बार धोए, मास्क पहने, कटती चीजों से बचे, शरीर को गर्म रखे, नियमित व्यायाम करें, पर्याप्त नींद लें, कब डॉक्टर के पास जाएं, अगर आपको ये समस्याएं हो तो तुरंत डॉक्टर से मिलें। दया तेज बुखार, दया सांस लेने में दिक्कत, दया खांसी 3 हफ्ते से ज्यादा, खून वाली खांसी, निष्कर्ष खांसी और जुकाम एक आम समस्या है, लेकिन सही समय पर इलाज और सावधानी से इसे आसानी से ठीक किया जा सकता है।